अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रात को आवारागर्दी हो रही है और आज जो मौसम है वेदर है वो कराची का विंडी है। जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, आपको धूल और मिट्टी जो है वो हवा में नज़र आ रही होगी और हवा जो है बहुत तेज़ चल रही है। और सोचा प्लान किया कि चलो रात में आवारागर्दी करते हैं, थोड़ी सी मौसम को एंजॉय करते हैं। और ये साथ जो है दिखाइएगा ज़रा, ये साथ हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, मेहताब भाई। भाई कहते हैं दोस्तों को जो देखे हैं, दोस्त हमारे। सही है। और ये आपके सामने है जी, ये आप मौसम एंजॉय कर रहे हैं, हम भी इंजॉय कर रहे हैं। मेहताब भी ज़रा सामने दिखाइएगा।